إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم معزز سامعین کرام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیوں آج بتاریخ 15 دسمبر 2023 عیسوی کے اس اجتماع میں جو آپ کی اس خوبصورت سی جامع مسجد میں منعقد ہوا ہے میں جس موضوع پر آج آپ کی خدمت میں کچھ باتیں رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں وہ موضوع ہے ایمان کی مٹھاس ایمان کی لذت الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ کا یہ فضل اور اس کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے ایمان کہتے ہیں یقین کو ایمان کہتے ہیں یقین کر لینے کو وشواس کر لینے کو بلیو کرنے کو ایمان کہا جاتا ہے اور ایمان اسلام دین کے تین درجات ہیں دین کے کتنے درجات ہیں تین معلوم ہے دین کے تین درجات ہیں دین ہمارا دین کیا ہے ہمارا دین کیا ہے ہمارا دین اسلام ہے دین کے تین درجات ہیں جو اللہ رب العزت نے یہ دین نازل فرمایا اس کے تین درجات ہیں نمبر ایک اسلام نمبر دو ایمان اور نمبر تین احسان بڑی لمبی حدیث ہے حضرت جبریل حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے اچانک ایک شخص آیا جو ہم میں بالکل اجنبی تھا بالکل کالے بالوں والا سفید کپڑا پہنے ہوئے ہم میں کوئی اس کو جانتا نہیں تھا اور نہ ہی ان سے کوئی ہم میں پہچانتا تھا اور نہ ہی وہ مسافر لگتا تھا بالکل صاف ستھرا اچانک آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے سے گھٹنا ملا کر کے بیٹھ گیا اور آپ کے زانوے مبارک پر اپنے دونوں ہاتھ کو یوں رکھا اور سوال کیا کہ مل اسلام یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول اسلام کیا ہے اسلام کے بارے میں بتائیے فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الاسلام ان تشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله
اسلام کی تعریف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اسلام کس کو کہتے ہیں؟ اسلام، اسلام کے اندر کیا کیا ہے، پلرز، اسلام کے ستون کیا کیا ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. وان تقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرو. نماز دن اور رات میں کتنے دفعہ فرض ہے؟ پانچ وقت کی نماز فرض ہے. اور اپنے مال کی زکات نکالو. نمبر چار، ان تصوم رمضان، رمضان کا ایک مہینے کا روزہ رکھو. ایک مہینہ 29 کا بھی ہوتا ہے، 30 کا بھی ہوتا ہے، اس کا روزہ رکھو. وان تحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا، اور حج بیت اللہ کرو اگر تمہیں حج کرنے کی طاقت ہے تو. قال صدقت فعجبنا، سائل جو سوال کرنے والا تھا اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا، آپ نے سچ فرمایا. تو صحابہ کہتے ہیں ہمیں تعجب ہوا، یہ سال ویصدق، پوچھ بھی رہا ہے اور تصدیق بھی کر رہا ہے، عجیب سوال کرنے والا بندہ ہے. پھر اس نے کہا وما الایمان یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول ایمان کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی تعریف کی اور فرمایا الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله ویوم الاخر والقدر خیره وشره. ایمان کے چھ ارکان ہیں. اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ پانچ. اور ایمان کے کتنے ہیں؟ چھ. ایمان کے چھ ارکان ہیں. تم اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کی نازل کی گئی کتابوں پر ایمان لانا، اللہ کے تمام رسولوں پر ایمان لانا، اور یوم آخرت پر ایمان لانا، اور نصیب کے تقدیر کی اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے جو مقدر میں لکھا ہے اچھا لکھا ہے تو اچھا، برا اور لکھا ہے تو برا، وہ ہوگا. یہ ہے ایمان. قال صدقت، تو اس اجنبی سائل نے کہا آپ نے سچ فرمایا. پھر ہمیں تعجب ہوا، لیکن پھر اس نے پوچھا وما الاحسان یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول احسان کیا ہے؟ احسان کس کا نام، احسان کس کو کہتے ہیں؟ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اللہ کی عبادت، اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو ایسے اللہ کی عبادت کرو. اور اگر یہ کیفیت تمہارے اندر پیدا نہ ہو تو کم از کم اتنی کیفیت تو یہ ہو کہ تمہیں تمہارا اللہ دیکھ رہا ہے، تمہیں تمہارا اللہ. یہ ایمان ہونا چاہیے. یہ احسان کا درجہ ہے، یہ احسان سب سے بلند درجہ ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ سب سے بلند درجہ ہے، ایسی عبادت کو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ کیفیت نہ ہو تو کم از کم یہ ہو کہ تمہارا اللہ دیکھ رہا ہے. تو عزیزان گرامی، ایمان اور اسلام اور یہ احسان، یہ اسلام، یہ دین کے تین درجے ہیں. اور اسلام کس کو کہتے ہیں؟ اسلام کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پلرز بتائے، اسلام کے یہ پلرز ہیں. لیکن اسلام کہتے کس کو ہیں؟ اقبال نے تو کہا کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یعنی اسلام پھر کس چیز کا نام ہے؟ تو یہ بات سمجھیے، اگر آپ سے کوئی غیر مسلم پوچھ لے، بازار میں رہتے ہو آپ، دہلی میں رہتے ہو، دنیا کے سارے لوگ یہاں جمع ہوتے ہیں، انسان پورا ہندوستان یہاں کیپٹل سٹی ہے، آپ کی راجدھانی ہے، آپ کے بھارت کی، اگر کوئی غیر مسلم یہاں، مختلف ودوان، مفکر، مختلف صحافی، مختلف کیا کہتے ہیں انٹرویوز لینے والے، ادھر ادھر اینکرز گلیوں کوچوں میں گھومتے پھرتے ہیں، ڈھونڈتے رہتے ہیں، خاص طور سے مسلم بچوں کو ڈھونڈتے ہیں تاکہ ان سے کوئی چیز نکالیں. رمضان آیا تو رمضان کے تعلق سے نکالیں، یہ رمضان کیا ہوتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں، بچے کو بیچارے کو اس کو پتہ ہی نہیں. یہ نکاح کس کو کہتے ہیں؟ حجاب کیا ہوتا ہے؟ بڑا حجاب کا مسئلہ چل رہا ہے، یہ حجاب کا کیا مطلب، اس کو پتہ ہی نہیں حجاب کا مطلب کیا ہوتا ہے. بہت ساری باتیں ہمارے مسلم نوجوان نہیں جانتے ہیں، بڑے بھی نہیں جانتے. بہت ساری ایسی اسلام کی باتیں ہیں معروف ہیں جو نہیں جانتے. طلاق کیسے دینا چاہیے ان کو پتہ ہی نہیں ہے. آپ نماز پڑھتے ہو، کیا ہے یہ نماز، کیا ہے، کیا ہوتا ہے، اس سے کیا ملتا ہے تم کو؟ نہیں اس کا فائدہ. اور نماز، روزہ، حج، زکات تو چھوڑیے، آپ سے یہ پوچھا جائے، وہ اگر وہ پوچھے کہ آپ مسلمان ہیں تو کیوں مسلمان ہیں، مطلب کس وجہ سے مسلمان ہیں آپ، کیا وجہ ہے کہ آپ مسلمان ہو،
उसका जवाब नहीं हमारे पास है। हमने या तो बताया नहीं, या हमने बताया आम तकरीरों में बताया, तहरीरें हम तक गुजरती नहीं, हम तो मोबाइल में फंसे हुए रहते हैं, हमारे बच्चे मोबाइलों में फंसे रहते हैं। लेकिन इल्म जो ज़रूरी है, जो शरई इल्म है, जिसकी मारिफत, जिसकी जानकारी एक एक बच्चे को, एक एक बूढ़े को, एक एक जवान को, एक एक मर्द को, एक एक औरत को होनी चाहिए, हम उस बुनियादी तालीम से भी ना वाकिफ ना बलद हैं। हमें पता ही नहीं, हमारा बेटा बरिस्टर बन जाए, डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, आसमानों में चला जाए, चाँद के ऊपर कमंदर डाले, हमारी यह आरजू है, तमन्ना है, ख्वाहिश है, लेकिन वह जन्नत में भी चला जाए, कभी हमने इस ताल्लुक से गौर नहीं किया, ना हमने सोचा। वो जहन्नम से बच जाए, इसके ताल्लुक से हमने नहीं सोचा। उसको हमें दीन, हमें उसे अल्लाह से कुर्ब हासिल करवा, हमें इसकी फिक्र नहीं है। तो अजीजाने मोहतरम, हमें समझना पड़ेगा कि दीन क्या है, इस्लाम क्या है। आपसे पूछ लें इस्लाम क्या है तो आप नहीं बता पाएंगे, इस्लाम किस चिड़िए का नाम है, किस चीज़ का नाम है। चलें मैं आपको बता देता हूँ, और ये अमानत है, इसे सौंप रहा हूँ, और हुज्जत भी है, ये कायम कर रहा हूँ मैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के बुनियाद बताए, इस्लाम के असास बताए, इस्लाम के पिलर्स बताए, इस्लाम के सतून और खंभे बताए कि क्या हैं, कितने हैं, पाँच हैं। और इस्लाम की तारीफ क्या है, असल में इस्लाम, ये डिक्शनरी जब आप खोल के देखोगे तो इसके दो माने आते हैं, एक हैं सलामती के और एक हैं सलामती, अमन व सलामती, वे सलामत रहे, जिसको हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाही व बरकातुहू। क्या मतलब है इसका, कि अल्लाह ताला तुम्हें सलामत रखे, अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह ताला तुम्हें सलामत रखे, तुम पर सलामती नाजिल हो, अल्लाह की रहमत भी नाजिल हो और उसकी बरकत भी नाजिल हो। इसकी बड़ी फजीलत है, इसकी बड़ी फजीलत है, जिसको आज हम भूले हुए हैं। हर बड़ा ये छोटा है सोचता है कि छोटा हमसे सलाम करे, तब तो वो बहुत अदब है। और हर बड़े की ख्वाहिश होती है, घरों में बड़ी औरतें जो होती हैं उनकी ये ख्वाहिश होती है कि बहू सलाम करे, बेटी सलाम करे, और माँ की ख्वाहिश होती है कि बेटा सलाम करे, बाप की ख्वाहिश होती है वो बेटा सलाम करे या बेटी सलाम करे। और इसी तरह महल्ले में जो बड़े बुजुर्ग हैं वो ये सोचते हैं कि साहब छोटा सलाम करे हमसे, हम क्यों सलाम करें, यह मिजाज बना। हालांकि अगर कोई शख्स इसका फ़ायदा और इसका समरा समझ जाए, अल्लाह की कसम वो सलाम करना नहीं छोड़ेगा कभी भी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलाम अफशुस सलाम बैनकुम, आपस में सलाम को फैलाओ, सलाम को आम करो। क्यों, सलामत रहो, सलामत रहो, सलामत रहो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, सलामत। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलाम को आम करो, लोगों को खाना खिलाओ, और जब सो जाएं अफशुस सलाम बैनकुम वातिमुत ताम, खाना खिलाओ लोगों को, जब सो जाएं रात को तब तुम खड़े होकर अल्लाह के दरबार तहज्जुद पढ़ो, नमाज पढ़ो, और जन्नत में आराम से दाखिल हो जाओ। ये तरीका बताया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मोहतरम, एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस थी, बैठे हुए थे, एक शख्स आया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन भी हैं क्या मजलिस में, माशाल्लाह, वो भी गौर से सुने ज़रा, उनके लिए भी, क्योंकि ख़वातीन के अंदर ये गफलत बहुत पाई जाती है, ख़ासतौर जो हमारी बूढ़ी माएँ हैं, बूढ़ी हो गई हैं या आधे उम्र हो गई हैं, वो बहुओं से उम्मीद बैठी रहेंगी, वैसे चुपचाप खामोश गौर से देखेंगी सलाम करती है कि नहीं करती है। सलाम नहीं करती हूँ, हालांकि तरीक़े नबूवत क्या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यह है कि आप बाज़ार में निकलते थे तो छोटे छोटे बच्चों से सलाम करते थे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि, सलाम करते हैं छोटे छोटे बच्चों से। कौन है, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह जिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका रुतबा अल्लाह के बाद है, सबसे तमाम नबियों में सबसे अफजल, सबसे आला, सबसे अरफा, अल्लाह के बाद जिनका रुतबा और मकाम है, नन्हे मुन्ने बच्चों से सलाम कर रहे थे बाज़ार में चलते हुए, आप जो पहल करते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे थे, सहाबा की जमात थी, एक शख्स आया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम, फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशर अशर दस। दूसरा शख्स आया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो आपने फरमाया इशरून। फिर तीसरा शख्स आया, उसने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, आपने फरमाया सलासून। साहबे कराम ने कहा अल्लाह के नबी आपने पहले कहा दस, एक आदमी आया उसने सलाम किया तो आपने कहा दस, दूसरा आया तो आपने कहा बीस, तीसरा आया आपने कहा तीस, क्या मतलब है इसका। तो आप सलासून ने फरमाया तुमने सुना नहीं, पहला जो शख्स आया उसने क्या कहा अस्सलामु अलैकुम, तो मैंने कहा दस, मतलब इसका यानी इस
के कहने की वजह से, अस्सलाम वालेकुम ये करने की वजह से इसे 10 नेकियां अल्लाह ताला ने अता फरमाई। और दूसरा बंदा आया उसने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो उसे 20 नेकियां अल्लाह ने अता फरमाई, तो मैंने कहा 20। और तीसरा शख्स आया उसने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुह, तो मैंने कहा 30, तो उसे अल्लाह ने 30 नेकियां अता फरमाई। कैश नकद फटाफट अल्लाह ताला अता फरमाता, सिर्फ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुह। इसलिए ये बरकतें हासिल करो। एक नेकी के लिए इंसान जहन्नम में जाएगा, याद रखो, एक नेकी। अल्लाह कहेगा जा, बड़े दोस्त थे तेरे, बड़े अहबाब थे तेरे पास, तेरी बीवी तेरी बड़ी मोहब्बतें करता था, अल्लाह से ज़्यादा नमाज छोड़ देता था, बिस्तरे में पड़ा है, बिस्तरे में पड़ा हुआ, बीवी के साथ सोया हुआ, बच्चों के साथ सोया हुआ, अजान हो रही है, नहीं कोई फिक्र नहीं, बड़ी मोहब्बत अपनी बेगम से, अपनी मोहब्बत अपने बच्चों से, बड़ी मोहब्बत अपने नींद से, बड़ी प्यारी थी नींद, जा अपनी माँ से, अपने बाप से, अपने औलाद से, जिसे जिसके लिए तू हराम हलाल की तमीज़ भी नहीं करता था, जाओ एक नेकी मांग के ले आओ, तुम्हें हम जहन्नम में दाखिल, जन्नत में दाखिल कर, एक नेकी, दर बदर फिरेगा माँ के पास, यो मैं फिर मरो मिन अखी व उम्मी व अबी व साहिबती व बनी लिकुल इमरईन यौमैज़िन शानु युग्नी। अल्लाह फरमाता है उस दिन नफसी नफसी का आलम होगा, भाई भाई से दूर भागेगा, शौहर बीवी से, बीवी शौहर से, बेटे औलाद माँ बाप से, माँ बाप औलाद से, किसी सबका नफसी नफ, कोई एक नेकी देने के लिए तैयार नहीं होगा। माँ कहेगी दुनिया में यकीनन मैं तुझे तुझसे मैं मोहब्बत करती, मेरे बेटे मैं खुद एक नेकी तलाश कर रही हूँ, मुझे एक नेकी दे दे ताकि मैं जन्नत में चली जाऊँ। वो बच्चा कहेगा मैं खुद एक नेकी के लिए जन्नत मांग जन्नत में जाना चाह रहा हूँ, और तू दे दे मेरी माँ, वो नहीं देगी। अजीज़ाने मोहतरम, ये रिश्ते ये नाते ये सब यहीं तक के लिए हैं, ये जिसके लिए आप बिला किसी अल्लाह से भी रिश्ता काट लेते हैं, रसूल के भी नाफरमानियाँ कर लेते हैं, हलाल और हराम की भी तमीज़ किए बगैर अपने हाथों को बुराइयों के अंदर और अल्लाह की नाफरमानियों में डाल देते हैं, अल्लाह के लिए अल्लाह के लिए अल्लाह के लिए ला तज़रु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, अल्लाह ने फरमाया कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। इसलिए नेकियों की कद्र करो। वत्तकुन नार वलो बिशिक्क़ तमरा, अल्लाह के नबी ने फरमाया जहन्नम की आग से बचो खजूर का एक टुकड़ा क्यों ना, खजूर दो टुकड़े करते हैं आप, एक टुकड़ा अल्लाह के रसूल में इससे बचो, यानी मतलब इसे भी आधा खाओ आधा किसी को खिला दो, सदका कर दो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हत्तल लुक्मा अल्लती तुल्की फी फमी ज़ौजतिका फहिया सदका, जो लुक्मा तुम अपने बेगम के अपने बीवी के अपने बच्चों के मुंह में डालते हो अल्लाह ताला उसके बदले भी तुम्हें अजर अता फरमाता है, सदका अता फरमाता है, तुम्हें नेकियाँ लिखता है। कितना बड़ा अरहमुर रहीमीन है, हैं खिलाता खिला देता वो है, सब कुछ करता वो है, हम पकाती बीवी है सब कुछ, हम उसे खिलाएं कमा करके मेहनत करके। याद रखो जो तुम मेहनत करते हो मजदूरी करते हो, औरत घर की मलिका है, रानी है, पैर की चूत जूती नहीं है, उसकी इज्जत करो, उसकी तकरीम करो, उसकी कद्र करो, ये बहुत बड़ी नेमत है, ये अल्लाह की तरफ से एक गिफ्ट है, एक तोहफा है जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। वजूद हसन से है तस्वीर कायनात में रंग, इसी की वजूद से पूरी दुनिया महक रही है। खुशबू औरत ना हो वल्लाह बता रहा हूँ कुएं में जाकर डूब डूब के मरोगे, तुम्हारी कहीं चैन नहीं मिलेगा, करार नहीं मिलेगा, ना किसी गार्डन में, ना मुगल गार्डन में, ना तोलक गार्डन में, ना लाल किले में, ना कुतुब मीनार में, दिल्ली की किसी गली में तुम्हें सुकून नहीं, दुनिया के ना न्यूजीलैंड में, ना तुमको क्या कहते हैं नॉर्वे में, ना तुम्हें आसमान में, ना पहाड़ पर, कहीं तुम्हें सुकून नहीं मिलेगा। ये औरत है, अल्लाह ने ये मर्दों के लिए उन्हें दिलों का करार बनाया है और उनके लिए मर्दों को दिलों का करार बनाया है, दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया है। ये नहीं कि कोई औरत बगैर मर्द की मुस्तकिल ज़िंदगी बड़ी खुशियों से गुजार लेगी, हरगिज़ नहीं। जिस तरह एक शौहर एक मर्द बगैर औरत के ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, मुश्किल है, गुजारने वाले तो गुजार लेते हैं लेकिन मुश्किल है, ऐसे ही वो एक औरत भी बगैर मर्द के नहीं रह सकती। तो अल्लाह ताला ने दोनों को वमिन आयात ही अन खल्क लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा, ये अल्लाह की निशानियां हैं कि अल्लाह ने तुम्हें में से तुम्हारे लिए जोड़े बनाए, बीवियां बनाई हैं ताकि तुम उनसे करार हासिल करो, सुकून हासिल करो। तो औरत सुकून दिल है, सुकून कल्ब है, लेकिन अगर किसी औरत से सुकून न मिलता हो, सुकून दिल न मैसर होता हो, गारत हो, नींद गारत है, कमाई गारत है, ज़िंदगी बर्बाद है, तो ऐसी औरत को बाहर कर दो। ऐसी तरह ऐसे मर्द से जिसे औरत को सुकून न मिले, करार न मिले, चैन न मिले, अल्लाह की बंदगी में खलल पड़े, नालायक हो, शराबी कबाबी जानी फाहिश मुशरिक बिदती हो,
ऐसी औरत को चाहिए कि ऐसे और ऐसे शौहर से खला ले ले, दूर हो जाए। क्यों? इसलिए कि बस ताकि नेकी की जिंदगी गुजारे, अपने माँ बाप के पास चली जाए और किसी और ऐसे ऐसे शौहर से शादी करे, ऐसे मर्द से शादी करे जो नेक हो, जो सालेह हो। इसीलिए इस्लाम के अंदर दरवाजे खुले हैं, इस्लाम के अंदर कोई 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 इसीलिए हरामकारी बदकारियों को हराम किया, हराम किया, सख्ती है। अगर कोई जिना करे तो उसको मार डालो, पत्थर, शादीशुदा है तो पत्थर मार मार के हलाक करो, शादीशुदा है तो बोलो, और अगर बगैर शादीशुदा है तो उसे कोड़े मारो, शहर बदर भी करो। क्यों इतनी सख्त सजा जान लेने की क्यों की गई? इसलिए कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए नरमी के दरवाजे खोले हैं। एक से पेट नहीं भरता, दूसरी कर लो, दूसरी से पेट नहीं भरता तीसरी करो, तीसरे भी पेट नहीं भरता चौथी करो, ताकि तुम जिना की तरफ ना जाओ, बुराइयों की तरफ ना जाओ। समाज और माशरे की चोलें हिलती हैं बदकारियों से, जिनाकारियों से, हरामी औलाद पैदा होती है, नस्लें खराब होती हैं, खून खराब होता है, समझ रहे हैं आप? अल्लाह ताला ने इसीलिए आपके लिए, इसलिए नहीं लज्जत के लिए, मजा उड़ाने के लिए शादियों को चार चार, नहीं, रब के हर अहकाम में कोई ना कोई हिकमत है, वह हिकमतें हैं। बहुत सारे लोग इस पर एतराज़ करते हैं, जाहिल हैं, गंवार है। बहुत सारी औरतें नाक भौं चढ़ाती हैं, मर्द ने कहा अगर हम दूसरी एक और, अवलन तो ये लफ्ज़ भी ज़रा लफ्ज़ों के इस्तेमाल करने में ज़रा फ़र्क होता है। हम कहते हैं दूसरी शादी, जैसे ही कोई मर्द कहता है हम दूसरी शादी करेंगे, औरत कहती है लो हमसे पेट भर गया, हमने कौन सी गलती करी, हमने क्या नहीं आपकी खिदमत की, हम क्या ऐसे हैं, हम क्या वैसे हैं, हमको आप नफरत करते हैं। तो हमें वो लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए जिसमें ऐसा माना आए। उससे ये ना कहो कि हम दूसरी शादी कर रहे हैं, उसे को हम एक और कर रहे हैं, हम एक बोलो। अब किसी को आपने गिलास पानी दिया या शरबत दिया, आपने पी लिया, फिर आपने कहा एक और शरबत लाओ, क्या लाओ, नहीं उसे मतलब दूसरा शरबत लाओ, आपने क्या कहा, नहीं दूसरा शरबत लाओ, तो वो क्या समझेगा, मतलब ये शरबत आपको अच्छा नहीं लगा, दूसरा शरबत आप मांग रहे हैं, फ्लेवर दूसरा मांग रहे हैं, ऑरेंज का जूस नहीं अच्छा लगा तो आप हो सकता है एप्पल का मांग रहे हो, एप्पल का नहीं तो इनप का, अंगूर का है, नहीं तो आपको स्ट्रॉबेरी का चाहिए। और लेकिन अगर आपने कहा एक और दो, तो मतलब यह वो अच्छा है, एक और मांगा जा रहा है कि नहीं, और ये एक और की आरजू वही करेगा जिसको रगबत है, जिसको चाहत है, जो जानता है कि इस गिलास को मैं हजम कर लूंगा, एक गिलास पानी पी सकता हूं, मेरे पास कैपेसिटी है। ऐसे ही एक और शादी की तमन्ना वही करेगा जिसके पास उसका घर हो, उसको संभालने के लिए ताकत हो, कुव्वत हो, उसको रहाइश करने के लिए, नहीं कि सड़क के ऊपर झोपड़ी झोपड़पट्टी में डाल के सोए हो। ये ऐसा शख्स इसका मुस्तहिक नहीं है। खैर मैंने मिसाल दी है आपको कि अल्लाह ताला ने औरत को दिल के करार, दिल के सुकून के लिए पैदा फरमाया, मर्दों को उनके लिए और उनके लिए मर्दों को उनके लिए बनाया है, और अल्लाह ने यह मोहब्बत उनके दिलों के अंदर डाली है। तो खैर कहने का मतलब यह है अजीज़ान मोहतरम कि हमें अपनी औरतों की कद्र करनी चाहिए, इज्जत करनी चाहिए। जी जनाब अली, उनके हाथ, उनके कामों में हाथ बटाना ये नामर्दी नहीं है, मर्दानगी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बटन खुद टाक लिया करते थे, अपने कपड़े खुद सिल लिया करते थे, अपने जूते खुद साफ कर लिया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हमारे साथ बैठे रहते थे, गपशप करते थे, चुहल करते थे, हंसी मजाक भी चलती थी, और जैसे अजान होती थी वैसे घर से ऐसे खड़े हो जाते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में जैसे कि वो हमको जानते ही नहीं हो, चले जाते थे सीधे मस्जिद के अंदर। हर चीज़ के हुदूद हैं, लिमिट हैं, समझ रहे हैं? ये नहीं कि अजान हो तो आप जो है घर ही में मस्ती करें, नहीं, अजान हो तैयारी करें, नमाज की, हमाम, टॉयलेट, वाशरूम, सब कुछ की तैयार, मस्जिद के अंदर जाएं नमाज, जब नमाज खत्म हो जाए फिर आओ घर में, आपकी बीवी ही है। अलगरस कहने का मतलब ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब बताएं तौर और तरीके, अल्लाह के नबी ने करके बताया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा खैरुकुम मन हुवा खैरुन लिअहली वना खैरुन लिअहली, तुम्हें सबसे शरीफ आदमी कौन है, सबसे बेहतरीन आदमी हो जो अपने बाल बच्चों के लिए बेहतरीन है, अपने बीवी के लिए बेहतरीन, अपने औलाद के लिए बेहतरीन। हर दम डंडे लेके ना बैठे रहा करो, बच्चों को ना डांटा करो। आजकल के बच्चे बड़े माशाल्लाह ज़हीन हैं, फतीन हैं, उन्होंने वो ज़माने देख रहे हैं जो हमने अब देखे हैं इस उम्र में, वो पहले से देख रहे हैं। मैं अक्सर कहा करता हूँ आजकल का बच्चा मैट्रिक पास पैदा होता है,
जी जनाब, उसको इतनी अकल होती है, जब हम एक मैट्रिक पढ़ते थे तब उतनी अकल आती थी, आज इसको पहले हमसे पहले अकल है। हम मोबाइल को नहीं चला पाते उतने होशियारी के साथ, समझ में नहीं आता। छोटे छोटे हमारे बच्चे, हम उनसे कहते बेटा जरा देखो इसमें क्या हो गया, वो फटे मोबाइल लेता है, पता नहीं कैसे ऐसे ऐसे करता है, लो बाबा सही हो गया ये। मैंने क्या करा, अरे बोले आप चलाओ ना, जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम हैं ना। ये बच्चे जानते हैं, और इनको होशियार किसने बनाया, हमने, आपने अपनी अय्याशी के लिए बनाया। वो रो रहा है बच्चा, अभी बच्चा है, दूध पी रहा है, रो रहा है, लेकिन माँ क्या कर रही है, अपने काम में या अपने दीगर उमूर में बैठ करके वो मोबाइल चालू करके उसको सीरियल लगा देगी, उसको चुटकुले लगा देगी, उसको कहानियाँ लगा देगी। ले बेटा, वो बचपन से ही मोबाइल देख देख के जब बड़ा हुआ, तो आप देखिए, जाइए रात को कभी निकलिए 1:30-2 बजे गलियों में, गली तो इतनी पतली कूचे हैं, ये कूचों में देखिए बाइकें खड़ी हुई, बाइकों के पट्टे लगाए, मोबाइल पे यूँ बैठा हुआ है, पता नहीं क्या क्या देख रहा है, किसको ढूंढ रहा है, अम्मा अब्बा अंदर हैं बाहर, ये पता नहीं किसको ढूंढ रहा है, ना माँ को पता ना बाप को पता, किसी को बोलना पता। बॉम्बे में मैंने देखा, बॉम्बे में मैं रात को एक जगह बंगाली मस्जिद की तरफ जा रहा था, वहाँ मेमन मोमिनपुरा में, वहाँ मैंने देखा रात के 2 बजने ये बैठ करके। और बॉम्बे आप तो जानते हैं, शायद अब दिल्ली भी इतनी पतली हो गई, बॉम्बे का कंजक्शन एरिया है, बैठ करके 10-10, 15-15 कोई उधर बैठा उधर मोबाइलों में मस्त है। मैंने कहा औज़ु बिल्लाह, ये मुस्लिम इलाकों में ये हाल है। अज़ीज़ान मोहतरम, अपने बच्चों की तरफ ध्यान दो, अपने औलाद के, अपने बेटियों की तरफ ध्यान दो कि इस मोबाइल के इस जंगल में वो क्या ढूंढ रहे हैं, क्या कर रहे हैं। अल्लाह की कसम, अल्लाह के यहाँ तुम पूछे जाओगे, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिही, तुम सब जिम्मेदार हो और अपनी अपनी जिम्मेदारियों के बारे में पूछे जाओगे। मरा औरत अपने शौहर के बारे में, अपने शौहर के घर के बारे में पूछी जाएगी, आप अपने बाल बच्चों के बारे में पूछे जाएंगे। या अय्युहल लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारन व क़ूदुहा नास वल हिजारा, ऐ ईमान वालों, खुद को भी और अपनी आल औलाद को, बीवी को, बच्चों को, सबको जहन्नम की आग से बचाओ, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। खैर, तो औरत की बात मैंने करी, औरतों को भी चाहिए कि अपने शौहरों का ख्याल रखें, अपने बाल बच्चों का ख्याल रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, असअद अन्नासी फी दुनिया में सबसे खुशनसीब बंदा वो है जिसके पास चार चीज़ें, जिसके पास चार चीज़ें हों, दुनिया का सबसे बेहतरीन आदमी है, खुशनसीब आदमी है। और पहली जो हदीस मैंने बताई कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं अपने बाल बच्चों के लिए सबसे अच्छा हूँ, तो ज़्यादा नमाज़ पढ़ लेना, ज़्यादा रोज़ा रख लेना, और बच्चों को मारना पीटना डांटना, उनको जो है बार बार बात बात में उनको क्या कहते हैं ताने देना, नहीं, आप अपने बच्चों के साथ बाप हैं, माँ हैं, तो बेटी के साथ सहेली बन करके और अपने आप अपनी औलाद के साथ दोस्त बन करके उनसे मशवरा लें। कोई भी बात हो, कोई बिजनेस का मसला हो, शादी का मसला हो, सफ़र का मसला हो, कोई भी मसला हो, डिस्कशन करें। नमाज का मसाइल हो या मसलन औरतों के बच्चों के मसाइल हैं, बच्चे घर में बड़े होते हैं धीरे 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 12-14 साल के, आपका दिमाग सोचना कि आपकी बच्ची बड़ी होती है, उसको कुछ चाहिए, इस उम्र में उसके जिस्म के अंदर कुछ तब्दीलियाँ पैदा होती हैं, वो नहीं समझते कि ये क्या हो रहा है, वो नहीं सोचते वो क्या हो रहा है, आपको सोचना है। ए माँ, आपको सोचना है, बहन आपको सोचना है कि आपकी बेटी में कुछ तब्दीलियाँ हो रही हैं, और ऐसी तब्दीलियाँ जो उसकी ज़िंदगी में पहली दफ़ा हो रही हैं, उसको नहीं पता है, जैसे तुम्हारे अंदर तब्दीलियाँ हुई थी, जैसे हमारे अंदर तब्दीलियाँ अब हमारी औलाद के अंदर हो रही है। इसलिए आपका फ़र्ज़ बनता है फ़ौरी तौर पर आप अपने कान अपनी निगाहों को खुले रखें कि इनको तालीम इस मैदान में इस उम्र में इनको गाइड करने के लिए क्या करें, कौन सी तालीम की ज़रूरत है इनको सोचने की। अगर आपने फौरी तौर पर अपने बच्चों की निगहदाश्त न की, आपने अपने बच्चों को गाइड नहीं किया और उनको आपने सही तालीम सही वक्त पर नहीं दिया, तो ये बच्चे गली कूचों में अपने हम उम्र लोगों से, लड़कियां अपने हम उम्र सहेलियों से स्कूल में कॉलेज में, या बच्चे स्कूल में या गली कूचों में कुछ बदमाश कुछ अच्छे कुछ बुरे ऐसे लड़कों से मिल जाएंगे, तो उन्हें वो गाइड करेंगे, हाँ तुम्हें ऐसा होना चाहिए। वो पूछेगा अपने दोस्तों से, अपने भाई से नहीं पूछ सकता मारे शर्म के, अपने बाप से नहीं पूछ सकता, लेकिन अपने दोस्तों से बगैर किसी शर्म के पूछेगा, और वो मालूमात लेगा जो मालूमात कचड़ पट्टियों के मालूमात हैं, गंदगियों के मालूमात हैं। और हो सकता है कोई मिल जाए अच्छा, लेकिन अक्सर तो 99% वही गंदे लड़के मिलेंगे जो उसको उसके माँ बाप ने भी नहीं बताया, उसने भी अपने दोस्त से आखिर लिया है, और लेकर के वो सारी चीज़ें पूरी गलाजतें उसके दिमाग में उड़ेल देगा भैया, और फिर उसके बाद आप सर पकड़ के रो, आगे चल करके बर्बाद हो जाएगा। इसलिए
जब इस उम्र तक आपके बच्चे पहुँचें 14-15 के स्टेज में, जो मुराहकत की ज़िंदगी होती है, आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि मस्जिद के इमाम हों या ख़तीब हों या आपके नज़र में जो अच्छे मशायख हैं, उलमा हैं आपके दिल्ली शहर में, उनको आप कम अज़ कम एक दफ़ा तो अपने घर इन्वाइट करो। चाय पर कुछ नहीं है तो चाय बिस्किट ही कि हज़रत आप तशरीफ़ लाएँ, बस कुछ काम है, कुछ मसाइल हैं, आप बैठें अपने बच्चों को लेकर घर में, आपकी अहलिया बच्चियों को लेकर बैठें, आप अपने बच्चों को लेकर बैठें और उनको पहले बता दें कि आपको इस टॉपिक पर गुफ्तगू करनी है कि बच्चे जब बालिग हो जाते हैं तो उनके अहकाम क्या क्या हैं, उनके मसाइल क्या क्या हैं, किस किस तरह से क्या क्या बातें होती हैं, कैसे वो तमाम सब होती हैं। मौलाना को कहिए कि आप बताइए, मौलाना बताते जाएंगे, आप सुनते जाएं, सवालात भी करें कहीं छोड़ी, आपको कुछ नहीं करना, आपको शर्म आएगी ना बच्चे को बताते हुए, आप शर्माते हों तो आप फिक्र ना करें, उलमा हैं मशायख, आप उनको बुला करके उनके ज़रिए से वो बातें कहलवाएं, आप देखेंगे वो सब बैठे बैठे अपने मतलब की चीज़ें सीख लेंगे, आराम से कुरान और हदीस की रोशनी में सीख लेंगे, आपका भी आम के आम गुठलियों के दाम, आपका भी काम हो गया, उनका भी काम हो गया, बच्चों ने भी तालीम हासिल कर ली। अब उन्हें कोई गलत गाइड करेगा, नाजायज़ तौर पर किसी गलत रहनुमाई करेगा तो उनके कान खड़े हो जाएंगे, नहीं ये सही नहीं, मौलाना ने ऐसा बताया, ख़तीब साहब ने ऐसा बताया, इमाम साहब ने ऐसा बताया, ये गलत बात है जो हमको बता रहा है कि नहीं। तो ये इसका अहतमाम, इसको कहते हैं तरबियत, इसको कहते हैं सिर्फ तालीम तालीम तालीम, गधों की तरह इतने बड़े बड़े बक्से 5-8 साल बच्चे 5-5 साल के बच्चों के पीठ पे लाद कर, टाई लगा कर, कोट लगा कर, सब कुछ पहना कर आप स्कूल छोड़ देते हैं। स्कूल में कभी गए, कभी देखा आपने कि क्या पढ़ा रहे हैं, ऊट पटांग क्या क्या सिखाया जा रहा है। सब निगरानी कीजिए, सब देखिए, आँखों को खुला रखिए, दुश्मन इस्लाम इस्लाम के मुसलमान के बच्चों को हिला कर जो तबाही के दहाने पर ले जा रहे हैं, उनके बैगों को चेक कीजिए, उनकी गैर मौजूदगी में उनके बैगों को चेक कीजिए, कहीं गोलियां तो नहीं, कहीं ड्रग्स तो नहीं, कहीं हिरोइन तो नहीं, कहीं मेरा बच्चा कर क्या रहा, कहीं फिल्मों के तस्वीरें ये वो तो नहीं। खैर अब तो वो कहने की ज़रूरत नहीं, अब तो घरों घरों में मौजूद है, पहले तो टीवी की बात हुआ करती थी सिनेमा हॉलों, अब तो सिनेमा हॉल शादी हॉल बन गए, है ही नहीं कहीं, अब तो हाथों में सिनेमा हॉल आ गए, है कि नहीं। इसलिए आपकी हमारी जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा हो जाती है। अलगरज बहरहाल मैं अर्ज़ ये कर रहा था, ये घरों के मसाइल हैं, ये तमाम सब चीज़ें। खैर मैं बहुत दूर निकल आया, लेकिन ये भी बहुत ज़रूरी है, ये भी समझना क्या है, ये भी ईमान का हिस्सा है, ये भी ईमान का हिस्सा है। सिर्फ एक मौजू को लेकर वहीं से खैर बता दूंगा तो नहीं, इसलिए मैंने ये इस तरफ भी इस जानिब भी इशारा कर दिया कि औरत वजूद जन से है, तस्वीर कायनात में रंग, ज़िंदगी हसीन और ख़ूबसूरत इसी सूरत में होती है कि जब हमारे अंदर हम भी खुश रहें, हमारी बीवी भी खुश रहे। बीवी को खुश रखना हमारी जिम्मेदारी, उनके जायज़ मुतालबात को पूरा करना, उनके कपड़े, उनके जूते, उनकी अच्छी अच्छी चीज़ें जो भी आपकी बिसात है, अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ बीवी आपस में सोच समझ करके आप अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। इसी को पार्टनर, लाइफ पार्टनर कहते हैं, शरीक ज़िंदगी कहते हैं, हम सफर ही कहते हैं। शौहर के ऊपर इतना बोझ नहीं डालना चाहिए कि वो बेचारा जाके हराम चीज़ों के अंदर कहीं से चोरी कर ले या कहीं किसी की जेब काट ले या कहीं से हराम काम कर के लाए और आपके ज़ेब व ज़ीनत के सामान जो है ख़रीदे, नऊज़ बिल्लाह। अगर ये करेंगे तो आप खुद ज़िम्मेदार होंगी, वो भी बेचारा मजबूर। बहरहाल तो अल्लाह के बंदो, अल्लाह के रसूल, तो इल्म जो है ये अपने बच्चों को इल्म दें, इल्म शरई से सबसे पहले उनको रोशनास करें। जैसे ईमान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो अजनबी शख्स आया और हाँ, तो वो सलाम की बात आपको पता है, सलाम करने की आदत डालें, सलाम करने की आदत डालें ताकि इससे नेकियां हासिल होती हैं। बच्चों आप भी सलाम करें अपने बच्चों से, आप अपने पोतों से, अपने नवासों से, अपने नवासियों से, अपने भतीजियों से, अपने भांजियों से, अपने बहनों से, अपने घर में जब भी दाखिल हों, जब भी घर में दाखिल हों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। जब घर से निकलें तो कहना अच्छा बेगम या अच्छे बच्चों चलो चलते हैं, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह बरकातहु, निकल जाएँ। आप किसी से मिलें उनसे भी सलाम करें, गली में कुछ अरब तारीफ हो मल्लम तारीफ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जानते हो या ना जानते हो सलाम करो, जानते हो। लेकिन यार एक और फितना आया एक ज़माने में, जब 1992 या 1993 में बॉम्बे में फसाद पैदा हुआ, उस वक्त हमने सुना बंदर मस्जिद बंदर की तरफ कुछ गुंडे, कुछ लुच्चे लफंगे गैर मुस्लिमों के खड़े होकर वो जनाब याली टोपियाँ वोपियाँ पहन के सलाम करते थे। अब कोई टोपी पहन के हमने देखा, आप सलाम का जवाब दे दिया, फ़ौरन छुरा उसके पेट में मार देते थे। वल्ला ऐसा भी फितना है, देखो आप तो ज़रा सोच समझ के। गुल में गुलशन में नसीमे सहरी में बुलबुलों देख लो कि घात में सयाद ना, मोमिन होशियार होता है। तो अलगरज़
ये तमाम सब चीज़ें मैं बता रहा हूँ एहतियात मिन बाबिल एहतियात, लेकिन हमारा वतन है, हमारा देश, हमको बड़ी मोहब्बत से और बड़े प्यार से सब के साथ अमन और सुकून के साथ रहना हमारा दीन, दीन इस्लाम है, अमन का दीन है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि ईमान क्या है, तो बताया उन्होंने, एहसान क्या है वो भी बताया कि अल्लाह की इबादत ऐसे करो कि तुम अल्लाह को देख लो। फिर उसके बाद में वो और भी उसने दो एक सवालात किए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया। उसने क़यामत के बारे में पूछा, मतलब साया या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी, तो आपने फरमाया कि पूछने वाले से जानने वाले, जिससे पूछा जा रहा है वो ज़्यादा नहीं जानता है, जितना तुम जो तुम पूछ रहे हो उससे ज़्यादा मुझे मालूम नहीं है। उसके अलामतों के बारे में पूछा तो आपने बताया। बहरहाल उसके बाद वो बंदा उठ के चला गया, उठ के चला गया। सहाबा कहते हैं थोड़ी दूर हमने देखा, पीछा किया तो थोड़ी दूर गली में मुड़ा, गायब हो गया। फिर जब हम आए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ऐ उमर तुम्हें पता है कि वो कौन आदमी था? कहने लगे अल्लाह के नबी हमें तो नहीं मालूम कौन आदमी था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जिब्रील थे, अताकुम जिब्रील, तुम्हारे पास जिब्रील आए थे, तुम्हारा दीन सिखलाने के लिए अल्लाह ने उन्हें भेजा था। यह है दीन, यह है दीन, दीन इस्लाम, समझ रहे हैं? दीन इस्लाम जैसा कि मैंने बताया एक सलामती, अमन और सलामती का नाम है लुगत और डिक्शनरी में, और इसका दूसरा माना है अपने आप को ताबेदार बना लेना, ताबेदारी किसी की कबूल करना, किसी की मतलब अल्लाह की ताबेदारी करना, इस्लाम, ठीक है। और शरीयत की इस्तिलाह में जब हम कहते हैं दीन, तो ये दीन इस्लाम क्या है, शरीयत की इस्लाम में मतलब अल्लाह के यहाँ अल्लाह की नज़र में इस्लाम का मतलब क्या है, एक तो लुगत में है इसका मीनिंग, इसका माना, इसका अर्थ, लेकिन अल्लाह ताला ने अल्लाह के यहाँ इसका मतलब क्या है, अल्लाह का मतलूब क्या है, इस्लाम से क्या मुराद है, तो इसे आप गौर से सुने। जब भी तुम आपसे कोई पूछे या हमारी बहनों बेटियों से कोई पूछे स्कूल में या कहीं भी, तुम जो मुसलमान हो तो क्यों हो, या इस्लाम किसको कहते हैं, इस्लाम क्या है, हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे इनसे पूछो क्या है तो अव्वल मुँह देखेंगे, इधर उधर खुजलाएंगे, कान पकड़ेंगे, उसके बाद इधर उधर देखेंगे, नमाज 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 पढ़ लेना, रोज़ा रखना, यही इस्लाम है। इस्लाम इस्लाम की ये इस्लाम की बुनियाद है नमाज रोज़ा हज ज़कात, और ये कब है, उससे पहले। इस्लाम इस्लाम ये है, नंबर एक उंगलियों पे गिनो और सब लोग याद रखो, और बिल्कुल इसको अपने बच्चों को भी बताओ और बिल्कुल टाइट रखो इसको, इस माने को, इस मतलब को, अल्लाह तबारक व तआला को एक मानना नंबर एक, अल्लाह ताला को एक मानना नंबर दो, अल्लाह तबारक व तआला की ताबेदारी और फरमाबरदारी करना नंबर तीन, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करना, यह ज़रूरी है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक, ये ज़रूरी है कहना, ये मानना ज़रूरी है, नहीं कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करना, जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं भाई मुसलमान हैं तो क्योंकि अल्लाह की इबादत करते हैं, नहीं सिर्फ अल्लाह की इबादत नहीं, अल्लाह की इबादत भी करो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक भी, साझीदार भी, अल्लाह का कोई पार्टनर भी ना बनाओ। इस पॉइंट के न समझने की वजह से आज बहुत सारे मुसलमान हैं मस्जिदें मस्जिद तो बना ली, शब भर में मस्जिदें बनाई हुई हैं, नमाज पढ़ रहे बेचारे, रोजे रख रहे हैं, अमा अल्लाह और उसके रसूल ने जितनी इबादत करने का हुक्म दिया है उससे ज्यादा वो कर रहे हैं, बहुत सारी इबादतें खुद ब खुद बना के अपने सरों पर ठोंस लिया उन्होंने और इतना भर लिया है कि अल्लाह अकबर अस्तगफरुल्लाह, बिदात बिदात बिदात, ये भी सवाब, ये भी सवाब, जो असल है उसको छोड़ा हुआ है, जो नकली बनाया हुआ है उनके मुल्लाओं ने मौलवियों ने, इत्तखज़ू अहबारहुम रुबबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, उन्होंने बना बना के दिए मजहब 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 मजहब, या हमारा मजहब, वो तेरा मजहब, हमारा इस्लाम मजहब का नाम नहीं है, इस्लाम इस्लाम मजहब नहीं है, उलमा हजरात भी गौर से सुने, इस्लाम मजहब नहीं है, इस्लाम दीन है। इस्लाम क्या है? इन्न दीन इंदल्लाह इस्लाम, अल्लाह के नज़दीक अल्लाह का पसंदीदा दीन क्या है? इस्लाम, वो रज़ीतु लकुमुल इस्लामा दीना, और अल्लाह ने कहा मैंने दीन इस्लाम को पसंद किया है, और ये दीन इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही लेके नहीं आए, क्या आपने ये सोचे 1400 बरस पहले वाला इस्लाम है जैसा अखबारों में और ये डेबिट के अंदर बैठ बैठ करके जलील लोग अपनी अपनी गलाजतें बकते हैं, अल्लाह ने उनको दे दिया है मीडिया तो
कुफ्र फैला रहे हैं। ये हमें भी समझना है, अपने बच्चों को भी। ये इस्लाम नया नया दीन नहीं है, इस्लाम सनातन धर्म है, सनातन है। ये इस्लाम सनातन धर्म है, यही असल है। इसके अंदर सनातन धर्म है मतलब दीनुल कय्यम। वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा वमा उमिरु वذلك दीनुल कय्यम। यही दीन कय्यम है। और दीन कय्यम का संस्कृत में जो माना होता है सनातन धर्म, क्या होता है? जाओ उठाओ डिक्शनरी, सनातन धर्म यह है असल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के के अंदर आए तो तीन धर्म राइज थे, यहूदियत, नसरानियत और एक अहले कुरैश अहले मक्का का दीन था। यहूदी कहते थे कि हम यहूद हजरत मूसा अलैहि सलाम के फॉलोअर हैं। नसारा क्रिश्चियन कहते थे कि हम ईसा अलैहि सलाम के ऊपर के फॉलोअर हैं। और अहले कुरैश कहते थे, अहले मक्का कहते थे कि हम दीन इब्राहिमी पे हैं। इसलिए वो मक्के की हिफाजत भी करते थे इसी मोहब्बत में कि इब्राहिम ने बनाया, इस घर की हिफाजत करना, इसको गुलाब चढ़ाना, इसका तवाफ करना, इसके चिरागों से सजाना, इसकी झाड़ू कशी करना, झाड़ू करना, जमजम का पानी पिलाना, हज करना, उमरा करना, सब कुछ करते थे वो। कहते थे हम दीन इब्राहिमी पे हैं। अब आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्यों दुश्मनी करी उन्होंने? क्योंकि अल्लाह के नबी भी तो दीन इब्राहिमी का दावा कर रहे हैं। समझो बात, समझो जरा पॉइंट को। क्या फर्क था? फर्क यह था कि वो दीन इब्राहिमी का दावा करते थे लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह के साथ शिर्क भी करते थे। अल्लाह के साथ बोलो, और शिर्क क्या करते थे? उमा नअबुदु इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा। 360 बुत मक्के में रखाने काबा में रखकर कहते नजर नियाज चढ़ावे, उनको पुकारना, उनसे उनके बारे में यकीदा रखना कि हम कहीं भी रहें ये हमारी मदद करते हैं, जब हम इनको पुकारते हैं हमारे पास आते हैं। समझे? तसल्लुफ है इनके, करते हैं। तो वो उनको समझते थे कि ये सब उसको, ये 360 जो बुत रखे थे वो उनके साथ, वो इबादत उनकी भी करते थे वो, और खाने काबा को भी मानते थे, वो हज भी करते थे, रोजा भी रखते थे, नमाज भी पढ़ते थे, उमरा भी करते थे, मिना में भी जाते थे, मुजदलफा में भी जाते थे, जो आज हम कर रहे हैं, जिसके करने से हम मुसलमान हैं, जो हमारा एक इस्लाम का रुकन है। कुफारे मक्का भी करते थे, लेकिन वजह क्या थी? वो कहते हाउला शफाउना इंदल्लाह। अल्लाह के नबी ने कहा इनको क्यों पूछते हो, क्यों इनके तई बैठे रहते हो, क्यों इनको नजरों नियाज चढ़ाते हो? तो कहते थे हम गरीब हैं, हम गुनहगार हैं, बदकार हैं, सियाकार हैं, हम अल्लाह से डायरेक्ट नहीं मांग सकते, डायरेक्ट अल्लाह से नहीं मांग सकते, इसलिए हम इनको वसीला बनाते हैं। क्या बनाते हैं? वसीला। बात समझ में? शैतान ने आज कितने वसीले बनाए, अल्लाह को भी छत समझ लिया है। हमारे बचपन में कहा करते ना, अरे ये बंदर वहाँ भी जो है बंदर बंदर होते हैं, बंदर छलांग मार के छत पर, तुम छत के ऊपर बगैर सीढ़ी के चढ़ सकते हो? आज भी बात जाहिल है यही बातें करते हैं। ये अल्लाह की कदर की है, वमा कदरुल्लाह हक्का कदर ही, जालिमों ने तो अल्लाह की कदर भी नहीं की, अल्लाह को छत बनाया हुआ जैसे सीढ़ी पे सीढ़ी लगा के चढ़ते हैं अल्लाह तक। अल्लाह कहता है वही असाल इबादी अन्नी फैनी करीब नुजीब दाइसदानी, मेरा बंदा जब मेरे बारे में पूछे तो है नबी आप कह दो मैं तो उससे करीब हूं, जब वो मुझे पुकारता है तो सिर्फ सुनता ही नहीं हूं, उजीब जवाब भी देता हूं, कबूल भी करता हूं, कबूल भी करता हूं, वो इतना बड़ा अरहमुर रहमीन है, वो कबूल भी करता है, सुनता भी, सब देता भी है। लेकिन इनको अल्लाह पसंद नहीं है, इनको अल्लाह पसंद, इनको वसीला पसंद है। क्या पसंद है? आज बहुत सारे कलमा पढ़ने वाले इसलिए वो मुशरिक हैं। वमा युमिनु बिल्लाह अक्सरुहुम इल्ला वहुम मुशरिकून। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया बहुत सारे कलमा पढ़ने वाले, बहुत सारे ईमान लाने का दावा करने वाले मुशरिक हैं, शिर्क करते हैं अल्लाह ताला के साथ। तो अजीजाने मोहतरम, कहने का मतलब यह है कि तीन दीन थे, यहूदी कालू कूनू हुदन व नसारा तहदू कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफन वमा काना मिनल मुशरिकीन। तीन मजाहिब, तीन धर्म। यहूदियत, वो कहते थे यहूदी हो जाओ जन्नत में चले जाओगे, निजात पा जाओगे, मुक्त हो जाओगे, अल्लाह खुश हो जाएगा। क्रिश्चियन आज भी कहते हैं क्रिश्चियन बन जाओ, क्रिश्चनिटी ले लो, क्रास को मानो, है कि नहीं, मुक्त हो जाओगे, आजाद हो जाओगे, जन्नत में चले जाओगे। कुफारे मक्का दीन इब्राहिमी पे थे। अल्लाह ने फरमाया बल मिल्लत इब्राहीम हनीफन, ए यहूदियो, ए नसरानियो, तुम भी इब्राहिम को मानते हो तो आओ दीन इब्राहिमी पे आओ। लेकिन दीन इब्राहिमी के अंदर एक प्रॉब्लम यह थी कि उस वक्त के कुफारे मक्का ने बुत 360 बुत रखे हुए थे, उसकी पूजा करते थे। तो अल्लाह ने उसकी वजाहत की, उनकी भी तरदीद की कि सुनो मिल्लत इब्राहिमी क्या है, मिल्लत इब्राहिमी यह है, दीन इब्राहिमी यह है, मकान मिनल मुशरिकीन, कि इब्राहिम मुशरिकों में से
बोलो ये सबसे बड़ा, पूरे धर्मों में दुनिया के अंदर लाखों करोड़ों मजाहिब हैं होंगे, लेकिन तमाम मजाहिब में, तमाम धर्मों में सबसे जिस इस्लाम को जो चीज मुमताज करती है और मुनफरिद करती है, मुनफरिद अलग करती है तमाम चीजों में, झूठ नहीं, इस्लाम ने कहा झूठ ना बोलो इसलिए, चोरी ना करो इसलिए, जनाकारी ना करो इसलिए, निकाह करो इसलिए, शादी करो ना ना ना, ये तमाम सब चीजें हर धर्म में किसी ना किसी धर्म में किसी ना किसी नाम से किसी ना किसी तरह से मौजूद है। चोरी ना करो, घटियाई ना करो, किसी को खत्म ना करो, किसी को जिना ना करो, बदकारी ना करो, चुगली ना खाओ, बुराई ना करो, ये सब हर धर्म के अंदर कहीं ना कहीं मौजूद, लेकिन एक चीज ऐसी है जो किसी धर्म में मौजूद नहीं है सिवाय इस्लाम के, इसी दीन में है, वो है, वो क्या है, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो, ये वो है, ये खत है, ये रेड लाइन है, ये रेड लाइन है, बस ये है इस्लाम, ये है इस्लाम की खसूसियत। अब कभी चूकना नहीं, अगर कोई कहे कि तुम इस्लाम इस्लाम करते हो, इस्लाम क्या है तो बताओ, इस्लाम ये है अमन और सलामती का दीन है, इसका माने में, इसके माने में सलामती है, और इसका मफहूम अल्लाह ताला के यहाँ के एक अल्लाह को मानना, एक अल्लाह को मानना और उसकी ताबेदारी और इताअत करना, और नंबर तीन नहीं इसकी शिरक भी ना करो, मतलब इबादत भी करो, ये नहीं कि शिरक हम नहीं करते तो नमाज ही ना पढ़ें, नमाज ना पढ़ना भी शिरक है। मुकम्मल बात समझो, एक एक पॉइंट में एक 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 मजमून है, आप उसको मामूली ना समझें। अल्लाह की ही इबादत करना, उसके साथ किसी को शरीक, और इस्लाम ने तो बुनियाद ही इनकार पे रखी हुई है। बहुत सारे लोग कहते हैं मौलाना जरा नर्म हाथ रखा हो, नर्म उसलूब लहजा, मेरे गुस्सा आता है तो मुंह पे मारना चमाट के, जलील आदमी, अल्लाह उसके रसूल से भी बढ़ के नर्म लहजा किसी का हो सकता है, नर्म उसलूब प्यारा उसलूब हो सकता है, बोलो आप कौन से सुलह कुल्लियाना रविश अपनाए हुए हैं भाई, आपने कौन सा क्या क्या दुनिया के अंदर तब्दीली पैदा करी मुझे बताओ जरा, नरम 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 नरम, अरे वो इंजेक्शन जो है किसी को भी लगाओगे तो चुभे, तो सुई तो चुभेगी, चुभेगी नहीं चुभेगी, अब इंजेक्शन भी लगाओ कह दो कि दर्द भी ना हो, ऐसा होता है बोलो, नहीं होता है, होगा कुछ ना कुछ तो होगा, और वो अगर गहरा जख्म है तो गहरा इंजेक्शन लगेगा, तो चाहे चिल्लाओ चाहे कुछ भी करो लगेगा तो लगेगा ही, जितना ज्यादा जख्म होगा उतना गहरा तुम गाढ़ा इंजेक्शन लगेगा आपको, तो अब कौन सा अल्लाह तबारक ला इलाहा, क्या कहा ला, ला ला माने नहीं, ला ये तलवार है, इलाह कोई माबूद, इलाह नकिरा आम माबूद, कोई भी जिसको तुम वो ये नबी हो रसूल हो खुदा हो कोई भी सॉरी नबी हो रसूल हो पैगंबर हो वली हो साले हो पत्थर हो पेड़ हो पौधा हो नदी हो नाले हो सूरज हो चाँद हो जिसको भी तुमने माबूद समझा हुआ है, ला इलाहा कोई सच्चा माबूद नहीं, ये सब झूठे माबूद हैं, ये सब कौन है, हाँ पहले इसका इनकार करो फिर इल्लल्लाह, लास्ट में इस बात करो हाँ सिर्फ अल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई बरहक माबूद, ये ना कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, जैसे आजकल जो मैं जो बात बोल रहा हूँ जरा गौर से बारीकी है इसमें समझा करो, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये तर्जमा गलत है। अब आप कहोगे अभी तक तो हम यही पढ़ पढ़ से आ रहे हैं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, जाके मस्जिदों के दरवाजों पर अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, गलत तर्जमा है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई बरहक माबूद नहीं, ला माबूदा बेहक्किन इल्लल्लाह, कोई हकीक कोई सच्चा माबूद नहीं, कोई बरहक माबूद नहीं इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, ये है ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब, माना अल्लाह के सिवा नहीं है, पहले इनकार करो, पहले शिर्क की गलाजतें कुफ्र की गलाजतें अपने सीने से निकालो, फिर अल्लाह का इकरार करो, ये नहीं कि अल्लाह भी कहो और गैरुल्लाह के सामने भी नजर नियाज चढ़ाओ, जैसे कुफारे मक्का हज भी करते थे और गैरुल्लाह को भी पूछते थे, उनको भी पुकारते थे, उन्हें भी अपना मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते थे, जैसे आजकल के बहुत सारे कलमा गो मुसलमान भी
करते हैं दरगाह मज़ार शद्दे अलम चबूतरे, इनका इनका ठीहा, उनका चबूतरा, उनका फलाना होता है दिल्ली में कि नहीं होता है? एक थोड़ी दिल्ली में तो चारों तरफ है, है? नहीं मालूम है? हाँ, अल्लाह ताला हमारे हमें हमारे आला औलाद को इससे महफूज रखे। तो यह है असल इस्लाम, यह है असल। इसको समझो, इसको समझाओ, और मेरे बाल बच्चों को भी बताइए और सबको समझाइए। और बहरहाल वक्त भी बढ़ रहा है, सवाल और जवाब भी हम करेंगे इंशाल्लाह। तो इतनी बात समझ में आ गई, इस्लाम क्या है बता लोगे? इस्लाम की डिफिनेशन, उसकी तारीफ बता दोगे किसी को भी? ये बहुत बड़ी बात बता के जा रहा हूँ मैं, इसको याद करो, अपने बच्चों को भी याद करवाओ। और एक किताब है अल उसूल सलासा, क्या नाम है उसका? इस्लाम के तीन बुनियादी उसूल यहाँ है, होगी यहाँ जो इमाम हैं या जहाँ कहीं भी हमारी आवाज़ जा रही है, जहाँ के भी जिम्मेदारान हैं, इसे ख़रीदो या तोहफे में लो, अपने बच्चों में अपने घरों में रखो, उसका दर्स लो, उसको पढ़ो, दो महीने तीन महीने नहीं, कि एक दफ़ा पढ़ दिए खलास, कुछ नहीं समझ में आएगा, कुछ नहीं समझ में आएगा। आधा आधा सफ़ा उसको पढ़ो और याद करो, उसके लिए मुसाबक़े करवाओ, यानी मुकाबला करवाओ बच्चियों में, बच्चों में, औरतों में, कान की बालियाँ, नाक की फुल्लियाँ या सोने के कोई जेवर, इंशाल्लाह पूरी किताब हिफ्ज़ कर लेंगी बच्चियाँ। और लड़कों में भी, नौजवानों में भी, जवानों में, बूढ़ों में भी, उलमा को चाहिए कि उसका दर्स दें, दो महीना तीन महीने समझाएँ। उसके अंदर तीन, इस्लाम के तीन बुनियादी उसूल, बहुत अहम किताब है, समझ बात आई? हर ज़ुबान में अल्हम्दुलिल्लाह सब के घरों में होनी चाहिए। तो ये चंद बातें थी जो आज मैंने इस उजलत में आप हजरात की खिदमत में रखी हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको ईमान की मिठास और ईमान की मिठास, मैंने बताया मौजू तो यही ईमान की मिठास है, ये जब आपको हासिल हो जाएगा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला दुनिया की कोई ताकत आपको, आपकी औलाद को गुमराह नहीं कर सकती। इसके ऊपर इस्तिकामत अख्तियार करें और इसके ऊपर हमेशगी दवाम लें और किसी के कहने में ना आए। अल्लाह और ये दीन जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसकी पाबंदी करें। तो मैंने बताया इस्लाम मज़हब नहीं है, इस्लाम क्या है? दीन है। और ये दीन क्या है? मुकम्मल है और अल्लाह का पसंदीदा दीन है, ये नया नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, जब से आदम आए जब से आज तक ये दीन है, और आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दीन मुकम्मल है, कामिल हो गया, खलास। अब इसके बाद कोई नया दीन ना कोई नया रसूल नहीं आएगा। और अल्लाह ताला मन में अब तक गैर इस्लाम दीन फल युकबल बिन, इस दीन इस्लाम के अलावा कोई और दीन आपने अगर अल्लाह के दरबार में पेश किया तो अल्लाह ताला उस दीन को कबूल नहीं फरमाएगा। अल्लाह ताला हमें और आपको सही और हकीकी और सच्चे दीन पर समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन, व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोई सवाल है तो आप कर सकते हैं।